Hello, my dear kids. This is Chetan sir. Good morning, everybody. This is lecture number 5 and chapter number 4, where the heading of this chapter is motion in a plane. ठीक है? And this physics is belonging to NCERT class 11 physics. So the concept is 4.4 operations on scalars, and this physics is belonging to beta series. ठीक है? Beta series को ये belong करता है. Now my channel name on the YouTube is Physics Indian Professor. So I'm going to start with the operations on scalars. So basically, ये operations on scalars है क्या? मैं आपको एक simple सी चीज बताता हूँ बच्चों. What I'm going to talk you about. So before that, इसका थोड़ा सा description दे देते हैं कि operations on scalar है क्या actually में. ठीक है? The scalars of same type. The scalar of same type can be added, subtracted, and also multiplied by the simple rules of mathematics. ये जो description है over the operations on scalars, basically you should know that scalar is only having मैग्नीट्यूड प्रॉपर्टी. ठीक है? इसके पास सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है. मैग्नीट्यूड इन द सेंस प्योरली नंबर, मतलब न्यूमेरिकल वैल्यू. ठीक है? देन यूनिट. ये दो चीजें होती हैं, टू थिंग्स. ठीक है? सो देन ओनली इट विल बी कॉल्ड एज स्केलर्स. ठीक है? तो अभी स्केलर में समझो, आई हैव टेकन अ पैकेट और आई हैव परचेज अ पैकेट ऑफ 10 kg of sugar, okay, plus 10 kg of salt. Overall, कितना हुआ? 20 kg of sugar. Is that correct, my dear kids? Here is 10 kg, here is 10 kg. So in the result, what we are getting? Yes. Is that Rakshita Kamble? Yes. Pari Jain. You people have not seen everything properly. यहाँ पे देखो मैंने क्या बोला यहाँ पे. कुछ दिख रहा है? No. हाँ, Priyanka Rathod, good. Pari Jain, it's salt. So what I'm saying, it should be of same type. दूसरा type नहीं होना चाहिए. So you cannot add or subtract or multiply. Yeah. Correct, Lavanya. So what I'm trying to say, you peoples, I'm saying that the magnitude should be of same type. Then only you can make addition, subtraction, or multiplication. So this type of operations will be possible only when there will be same type of quantity. है ना? तो quantity क्या होती है? Scalar quantity होती है. ठीक है? तो स्केलर क्वांटिटी जब सेम टाइप हो तभी जाके आप क्या कर सकते हो, या तो ऐड कर सकते हो, या तो मल्टीप्लाई कर सकते हो, या तो सब्सट्रैक्ट कर सकते हो. सिंपल है. वेरी गुड प्रियंका राठौड़, आपने दिमाग दौड़ा. शुगर प्लस शुगर या साल्ट प्लस साल्ट कर लो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें. है ना? क्योंकि यहाँ पे कंक्लूजन में शुगर है तो इसीलिए हमें शुगर ही लेना पड़ेगा. यहाँ पे 10 kg ऑफ शुगर प्लस 10 kg ऑफ शुगर इज इक्वल्स टू 20 kg ऑफ शुगर. ठीक है? चलो, अच्छी बात है. So this is what we are making the operation with the what? operation with the scalars quantity. ठीक है? So I will take another example. ठीक है? So the second examples will be of 5 liters of milk plus 5 liters of milk plus 1 liter of decoction. ठीक है?
So this is equals to 6 liters of coffee. 6 liters of coffee. Is this clear what I'm trying to convey you peoples? Now listen up, my dear kids. These are mixable. And what we are getting conclusion? Conclusion mein humare coffee hai. This is right one. Meri baat samajh mein aa rahi hai? If you're getting into the conclusion, milk bol rahe ho, toh ye galat hai. Agar aap keh rahe ho ki coffee, then you can write it as operations of scalars. Kyunki dono ek tarah ke hain. Decoction क्या है वो भी लिक्विड है, मिल्क क्या है वो भी लिक्विड है, तो दोनों एक दूसरे के अंदर क्या हो रहे हैं, मिक्स हो रहे हैं, है ना. सो बाय दैट वी आर गेटिंग अ प्रोडक्ट, जो जैसे आप केमिस्ट्री में कहते हो ना, टू प्रोडक्ट्स आफ्टर गेटिंग रिएक्शन वी आर गेटिंग अ रिजल्टेंट प्रोडक्ट, है ना. दो रिएक्टेंट लिया, लास्ट में प्रोडक्ट मिला. ओके, सो वन मोर एग्जाम्पल. फाइन प्रियंका राठौड़, क्लियरली अंडरस्टूड, ओके वेरी गुड. तो तीसरा एग्जांपल्स ले लो. 20 मीटर ऑफ लेंथ, 20 मीटर ऑफ लेंथ प्लस 30 मीटर ऑफ लेंथ. कितना हो जाएगा? 50 मीटर ऑफ लेंथ हो जाएगा. सिंपल है, बहुत ही सिंपल. एंड डोंट गेट कॉम्प्लिकेटेड. कॉम्प्लिकेशन मत बनाओ अपने आप में. जब आप चीजों को कॉम्प्लिकेशन बनाते हो तो वो चीजें समझने में खुद को डिफिकल्ट होता है, ठीक है. व्हेन इजी एग्जांपल्स आर विद अस, वी शुड यूज इजी एग्जांपल्स, वी शुड नॉट गेट टू द कॉम्प्लिकेटेड एग्जांपल्स. फाइन, चलो कोई बात नहीं. Now what we came to know कि 2 2 4 ही होता है, 2 + 2 4 होता है, 2 + 3 5 होता है, 2 + x पता नहीं क्या होता है. Are you getting my point or not? So like this, ये चीजें सारे सही हैं, ये पता नहीं क्या है. And x अगर same type का है तभी जाके हमें conclusion मिलेगा, और if x is not of same type then we are not going to get conclusion, है ना. So this is what I'm trying to convey you peoples. ठीक है, चलो ये तो चीज आपको पता चल गई है क्या एक्चुअली में, ठीक है. Now we are going to getting the multiplication of a vector by a scalar. ठीक है, अभी देखो एक वेक्टर क्वांटिटी है, उसके साथ हम लोग स्केलर मैग्नीट्यूड को मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है. Multiplication of a vector by a real number. Number क्या होता है? Usually number will be always scalar quantity. ठीक है? Pure number, it's a scalar quantity. ठीक? क्योंकि आप purely number लिख रहे हो, तो उसके साथ कोई unit हो या ना हो, it will be always scalar quantity. ठीक है? तो यूनिट होने से कुछ फर्क पड़ता है सर स्केलर क्वांटिटी के लिए? नो. आर यू गेटिंग माय पॉइंट और नॉट माय डियर किड्स? क्या मेरी बात आपको समझ में आ रही है? पक्का समझ में आ रही है? चलो ओके. सो वेक्टर, वेक्टर इनटू पॉजिटिव रियल नंबर. ठीक है, we are going to get the vector itself. ठीक है, for example, मैं एक example ले लेता हूँ. If this is i cap क्या है? This is also a unit vector. ठीक है, and say for example, this is 2. So you can write this as 2 i cap. That's it. हमें क्या मिल गया? 2 i cap वेक्टर मिल गया. ठीक है, तो बी का मैग्नीट्यूड 2 है समझ लो. अगर 2 के साथ आई कैप को यूज किया जाता है तो इसके साथ क्या यूज किया जाएगा?
with the general term, it will be arrow mark over the head. So this will be called as vector quantity. Hame kya mila? Hame vector quantity mila. When we multiplied positive real number with the vector, we got vector itself. ठीक है? तो ये चीज़ तो clearly पता चल गया. Now lambda into a cap. अभी ये lambda क्या है? So lambda is a scalar quantity. I took an example of unit vector, my dear kids. So I'm taking an example of general vector. General vector in the sense कुछ भी हो सकता है number. It is more than one. ठीक है? तो इसके लिए आप कैसे लिखोगे? So, इसका मैग्नीट्यूड अगर लिखना हो तो मैग्नीट्यूड कैसे लिखेंगे आप लोग? टू राइट द मैग्नीट्यूड ऑफ दिस, इसका मैग्नीट्यूड लिखोगे लैम्डा ए कैप, ऐसे. इज दैट क्लियर माय डियर किड्स? एंड टू राइट दिस, ये मैग्नीट्यूड को आप समझो कि ऐसे लिख रहे हो, दिस इज इक्वल्स टू सी. सो इसका वेक्टर क्वांटिटी कैसे लिखोगे? वेक्टर सी. क्या मेरी बात समझ में आ रही है बच्चों? सो दिस कैन बी इक्वल्स टू वेक्टर सी. ठीक है? नहीं सर, ऐसा हमको थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है समझने में. तो एक काम करो, इफ यू आर फीलिंग डिफिकल्टी टू अंडरस्टैंड बाय टेकिंग डिफरेंट सिंबल, वी कैन नॉट अंडरस्टैंड सर. थोड़ा सा समझने में दिक्कत होता है क्योंकि आपने एक जगह वेक्टर ए लिखा, फिर बाद में इक्वल्स टू वेक्टर सी लिखा जब स्केलर से मल्टीप्लाई किया. तो सिंपली आप अगर वेक्टर भी लिखोगे तब भी समझ में आ जाएगा सर. कोई दिक्कत नहीं बच्चों, यू कैन राइट लाइक दिस वेक्टर. ठीक है? इन द बुक्स डिफरेंट डिफरेंट मीन्स से चीजों को समझाया जाता है. तो मैंने आपको दोनों तरीके से समझाया. अगर किसी मैग्नीट्यूड को एक वेक्टर के साथ मल्टीप्लिकेशन करें एंड दैट विल बी इक्वल्स टू अनदर सिंबल वेक्टर, ऐसे लिख सकते हो, और एल्स सिंपली इक्वल्स टू वेक्टर. क्योंकि यहाँ पे क्लियरली बोला गया वेक्टर इंटू पॉजिटिव रियल नंबर इज इक्वल्स टू वेक्टर. तो मैंने यही चीज समझाने की कोशिश की. फाइन. सो वेर, जब आप स्केलर क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करते हो टू मल्टीप्लाई विद द वेक्टर क्वांटिटी, ओके, इट शुड बी ग्रेटर देन जीरो. तो कंडीशन क्या होनी चाहिए? इट शुड नॉट बी इक्वल्स टू जीरो. कंडीशन ये होना चाहिए, मींस इट शुड बी ग्रेटर देन जीरो. इज दैट क्लियर माय डियर किड्स? ये क्लियर हो गया? ओके. सो नाउ दिस इज द रियल नंबर, ये आपका रियल नंबर है. ठीक है? एंड वेक्टर ए इज अ वेक्टर, ये क्या है? एक रियल नंबर है. वेक्टर ए इज अ वेक्टर. ठीक है? सो इसको आप लिखोगे कैसे? से फॉर एग्जाम्पल, इफ इट इज ग्रेटर देन जीरो तो कोई नंबर लेंगे इसकी जगह. सो यू कैन राइट लाइक दिस. तो दोनों को मिला के लिख लो, कोई दिक्कत नहीं. ठीक है? सो दिस इज नथिंग बट मल्टीप्लीकेशन ऑफ अ वेक्टर बाय अ रियल नंबर. ठीक है? इज दैट क्लियर? ओके, फाइन. ओके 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 फाइन. सीमा, ऐश्वर्या, परी, यू गॉट दैट? So, now, what we are going to elaborate, थोड़े से और elaboration इसका देखते हैं कि scalar quantity को vector quantity के साथ multiplication करने के बाद और क्या क्या समझने में आता है. ठीक है? So, if we all know that lambda is a scalar quantity, if lambda is a pure number, ठीक है, and has no units, okay, then units of vector B are the same as those of vector A. ठीक है? बट जनरली सी हियर, दे आर मेंशनिंग टू वेक्टर्स. मैंने आपको तभी एग्जांपल बोला था ना, उसी किस्म का है. बट
जनरली लैम्डा इज अ स्केलर विच हैज अ सर्टन यूनिट्स. ठीक है, इन दीज केसेस दो एग्जाम्पल्स आपको बताऊंगा ताकि आपको क्लैरिफाई हो जाए कि मैं क्या बताना चाह रहा हूं. इन दीज केसेस द यूनिट्स ऑफ वेक्टर ए विल बी ऑब्टेन्ड बाय मल्टीप्लाइंग द यूनिट्स ऑफ वेक्टर ए बाय यूनिट्स ऑफ लैम्डा. सो व्हाट आई वांट टू टेल यू पीपल्स कि देखो बच्चों, इफ लैम्डा इज अ प्योर नंबर एंड हैज नो यूनिट्स, मतलब जब लैम्डा के पास कोई यूनिट्स नहीं है, ठीक है, और लैम्डा के पास यूनिट्स है, दोनों केसेस को वो कंसिडर कर रहे हैं, फर्स्ट केस एंड सेकेंड केस. ठीक है, बेसिकली लैम्डा इज अ स्केलर क्वांटिटी. ठीक है, सो फर्स्ट केस में क्या बोल रहे हैं, नो यूनिट्स, देन यूनिट्स ऑफ वेक्टर बी आर द सेम एज द दोज ऑफ वेक्टर ए. मतलब अगर ये स्केलर क्वांटिटी है तो एक आप वेक्टर क्वांटिटी भी ले रहे हो. ठीक है, अभी मल्टीप्लाइड विथ वेक्टर क्वांटिटी क्या है, वेक्टर ए. अभी वेक्टर ए का जो यूनिट है, ठीक है, समझो कि न्यूटन है. क्या है, इट इज न्यूटन. नाउ व्हेन यू आर मल्टीप्लाइंग लाइक दिस, लैम्डा इनटू वेक्टर ए इज इक्वल्स टू लैम्डा वेक्टर ए. ठीक है, सो द यूनिट ऑफ दिस इज क्या आएगा, न्यूटन ही आएगा. सो दिस इज इक्वल्स टू क्या, ये किसको इक्वल कर रहा है, बी को. वेट, मैंने ऐसे नहीं लिखना है, आई नीड टू राइट न्यूटन आइदर लाइक दिस, ऐसे लिख सकता हूं, और एल्स आई कैन राइट न्यूटन विद कैपिटल एन. नाउ व्हाट आई एम ट्राइंग टू शो दैट कि इसको कैसे लिखना है, लैम्डा इनटू वेक्टर ए इज इक्वल्स टू वेक्टर बी, तो इसका जो यूनिट रहेगा वो न्यूटन है, क्योंकि न्यूटन इज द यूनिट ऑफ वेक्टर ए. सो विच इज अ वेक्टर क्वांटिटी एंड इट इज मल्टीप्लाइड विद द स्केलर क्वांटिटी विच इज हैविंग नो यूनिट्स एज आई mentioned here. ठीक है, this is a kind of description regarding what multiplication of a vector with a scalar quantity having no unit. तो जो भी vector scalar quantity जिसका कोई unit नहीं है उसके साथ multiply करने के बाद जो vector quantity ने multiply किया है और उसका जो unit है उसका unit same आएगा resultant में भी as I shown here. ठीक है, क्या ये first case आपको clear हो गया बच्चों, is this clear? When lambda will be having no units, vector A का जो unit रहेगा वही vector B का unit रहेगा. प्रियंका, रक्षिता, सीमा, ओके, ऐश्वर्या, परी, वैष्णवी, ओके, गुड, सृष्टि नंद, गुड. सो एज आई सेड फॉर द नो यूनिट्स, जब अगर समझो कि किसी स्केलर क्वांटिटी है, से फॉर एग्जांपल स्केलर क्वांटिटी इज डिस्टेंस, है ना, आपका डिस्टेंस है एंड डिस्टेंस इज व्हाट, इट इज अ स्केलर क्वांटिटी, तो इसका यूनिट क्या है, मीटर है. आर यू गेटिंग माय पॉइंट माय डियर किड्स? तो देखो बच्चों, डिस्टेंस का आपने फोर्स के साथ मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि फोर्स क्या है, फोर्स इज अ वेक्टर क्वांटिटी, वी ऑल नो दैट. वेक्टर एफ इंटू डी मिलेगा क्या हमें, हमें मिलेगा वर्क डन, वर्क डन मिलेगा. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? ओनली इन द केस ऑफ लीनियर डिस्प्लेसमेंट तब वेक्टर क्वांटिटी कहलाएगा, और एल्स इट विल बी स्केलर क्वांटिटी. और एक एग्जांपल लेते हैं, और एक एग्जांपल लेते हैं, मास, मास विल बी हैविंग केजी एंड velocity, velocity is a vector quantity, है ना, p into p is equals to vector p is equals to m into vector v. तो जो mass का unit रहेगा वो kg रहेगा, और
वेलोसिटी का रहेगा मीटर पर सेकेंड. सो मल्टीप्लाइंग दीज टू यूनिट्स विल गेट द यूनिट ऑफ वेक्टर पी. तो यही चीज कहां पे बता रहे हैं, बट यहां पे जनरली लैम्डा इज अ स्केलर विच हैज सर्टन यूनिट्स. तो कुछ स्केलर क्वांटिटीज के कुछ यूनिट्स होते हैं. इन दीज केसेस द यूनिट्स ऑफ वेक्टर ए, वेक्टर ए यहां पे क्या है, वेक्टर ए इज वेलोसिटी है ना, विल बी ऑब्टेन्ड बाय मल्टीप्लाइंग द यूनिट्स ऑफ वेक्टर ए बाय यूनिट्स ऑफ लैम्डा. तो लैम्डा का कौन सा है, लैम्डा का यूनिट है आपका केजी. तो केजी और वेलोसिटी वेक्टर का क्या था, मीटर पर सेकेंड. वी मल्टीप्लाइड बोथ सो वी गॉट केजी मीटर पर सेकेंड. एंड द एसआई यूनिट ऑफ मोमेंटम इज नाउ केजी मीटर पर सेकेंड. तो यही चीज इस पूरे पैराग्राफ में बताने की कोशिश कर रहे हैं, फॉर केस वन एज वेल एज केस टू. दिस इज सिंपल. हो गया क्लियर बच्चों, शैल वी प्रोसीड. ओके प्रियंका, सृष्टि, वैष्णवी, सीमा, परी, गुड, वैभवी, गुड. दिस इज सिंपल. ओके ऐश्वर्या एंड सौंदर्य, लावण्य, फाइन, वेरी गुड. तो ये चीज तो पता चल गया आपको क्या बताना है और यूनिट कैसे आता है. ठीक है, तो मैं आपको सिर्फ एक चीज मेंशन करूंगा और आपने बताना है कि केस वन स्केलर हैविंग नो यूनिट्स, इसका यूनिट्स नहीं रहेगा. ठीक है, मल्टीप्लाइड विद द वेक्टर क्वांटिटी के साथ कभी भी यूनिट रहता है. सो अभी जो रिजल्ट आएगा दोनों मल्टीप्लिकेशन के बाद क्या आएगा, किसका यूनिट आएगा यहाँ पे रिजल्टेंट में, सेम. ठीक है, तो समझो कि ये वेक्टर ए है, ये लैम्डा है, और आपको जो मिल रहा है लैम्डा इंटू वेक्टर ए, दिस इज इक्वल टू वेक्टर बी. तो वेक्टर बी के जो भी यूनिट्स होंगे वो यूनिट किसका होगा, दैट विल बी द यूनिट ऑफ वेक्टर ए. सिंपल, ये पहला वाला केस मैंने पीछे बता दिया. ठीक है, एंड केस टू को फिर से लिख डालते हैं यहाँ पे. केस टू क्या है, केस टू में आपका लैम्डा का यूनिट होता है, सर्टेन यूनिट्स होते हैं, फॉर एग्जांपल मास. और यहां पे वेक्टर लिया जो कि यूनिट है जिसके साथ. ठीक है, सो इनटू वेलोसिटी. ठीक है, सो दिस इज इक्वल्स टू वेक्टर पी. तो वेक्टर पी के जो भी यूनिट्स आएंगे, ठीक है, या यूनिट आएगा, सो दैट विल बी द यूनिट ऑफ बोथ मल्टीप्लीकेशन. दोनों का यूनिट मल्टीप्लाई करने के बाद वो हमें मिलेगा यूनिट. ठीक है, सिंपल है ना. चलो, सो एडिशन ऑफ वेक्टर्स, अभी एडिशन ऑफ वेक्टर्स देख लेते हैं बच्चों. ठीक है, एडिशन ऑफ वेक्टर्स. नाउ इट इज बाय ग्राफिकल मेथड. ठीक है, इट इज बाय ग्राफिकल मेथड. और कॉम्पोजिशन ऑफ वेक्टर्स भी कहते हैं जिसे. ठीक है, सो बेसिकली ग्राफिकल मेथड है क्या, जब स्केलर्स को ऐड करते हैं वो कैसे ऐड करते हैं, और जब वेक्टर्स को ऐड करते हैं वो कैसे ऐड करते हैं. सो जब भी हम स्केलर्स को ऐड करते हैं, ओके, सो वी यूज्ड टू डू अलजेब्रिकली. ठीक है, कैसे, फॉर एग्जांपल 2 + 2 = 4. सो ये जो प्लस है ना, इसको अलजेब्रिक ऑपरेशन कहते हैं. क्या कहते हैं, अलजेब्रिक ऑपरेशन. 2 × 3 = 6. This is also algebraic operation. 3 − 2 = 1. This is also algebraic operation. 3/2 = 1.5. This is also algebraic operation. ठीक है? These all are algebraic operation where
यू आर मेकिंग वेर यू आर यूजिंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑपरेशंस. बट हमें ये चीजें नहीं चाहिए प्रेजेंटली. व्हाई? बिकॉज वी आर सिंपली टॉकिंग अबाउट एडिशन. तो हम सिर्फ एडिशन के बारे में बात कर रहे हैं. तो मैंने आपको वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ ऑपरेशंस दिखा दिया, ठीक है. बट सिंपली वी आर फोकसिंग ओवर द एडिशन, वेयर वी आर सीइंग द एडिशन ऑफ स्केलर्स, प्योर नंबर्स विच आर एडेड अलजेब्रिकली बाय यूजिंग द ऑपरेशन ऑफ एडिशन. बट व्हेन इट कम्स टू द वेक्टर्स, ठीक है, यही ऑर्डिनरी रूल जो है, लॉ जो है अलजेब्रा का, अगर समझो, इफ आई एम टेकिंग वेक्टर 2 प्लस वेक्टर 2, इट विल बी नॉट इक्वल्स टू वेक्टर 4. ये वाला सेम ऑपरेशन, सेम सिमिलर टाइप ऑफ ऑर्डिनरी ऑपरेशन विल नॉट बी यूज्ड टू मेक एडिशन ऑफ टू वेक्टर्स, ठीक है. तो ये वाला फंडा नहीं चलेगा यहाँ पे. इट विल बी हैविंग सम डिफरेंट मेथड. तो उसका डिफरेंट मेथड क्या है और क्यों है? क्योंकि वेक्टर्स की बात आती है ना बच्चों, इट विल बी नॉट ओनली कैरिंग मैग्नीट्यूड, सिर्फ उसमें मैग्नीट्यूड नहीं होता जो कि यहाँ पे है, ठीक है, इट इज ऑल्सो कैरिंग डायरेक्शन, ठीक है. तो उसके पास, उसके साथ साथ मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन दोनों होते हैं. सो दैट इज वाई द रीजन वी कैनॉट यूज द ऑर्डिनरी लॉ ऑफ अलजेब्रा, ठीक है. ये तो चीज समझ में आई. बट बेसिकली when we are saying that vector will be carrying direction, to direction ke sath sath humne quantity bhi use karna hai, and we should add those vectors geometrically. To method humko kya use karna padega? Geometric method to add two vectors or more than two vectors, two or more. To addition ke liye hume kya use karna padega? Geometric method, theek hai. Ye to cheez clear ho raha hai main. What we are trying, ठीक है, इतना पता चल गया? Yeah, सीमा, good. Now the process of adding two या more, the process of adding two or more vectors is called as addition और कॉम्पोजिशन ऑफ टू वेक्टर्स, ठीक है, कॉम्पोजिशन ऑफ वेक्टर्स कह सकते हैं आप लोग. फाइन, ओके. सो वी गॉट दैट कि हमें क्या करना है यहां पे. इतना थोड़ा सा आइडिया आ गया कि एडिशन या कॉम्पोजिशन ऑफ वेक्टर्स तभी कह सकते हैं जब हम ज्योमेट्रिकली किसी भी दो वेक्टर्स को या दो से ज्यादा वेक्टर्स को ऐड करें. सर, ज्योमेट्रिकली ऐड कैसे करते हैं सर? आई थिंक दिस विल बी योर नेक्स्ट क्वेश्चन, है ना. तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या रहेगा कि ज्योमेट्रिकली हम चीजों को कैसे ऐड करते हैं? अभी देखो, व्हेन टू और मोर देन two vectors added, when two or more than two vectors added geometrically, geometrically bracket mein head to tail, head to tail is called as addition of vectors, ठीक है, clear हुआ? कुछ idea आया? This is vector A, ठीक है. Say for example, ये नहीं, this is vector B. Now for having addition,
एडिशन करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, प्रियंका सृष्टि परी लिसन अप, आई नीड टू कनेक्ट द हेड ऑफ द फर्स्ट वेक्टर टू द टेल ऑफ द सेकंड वेक्टर, ऐसे, क्योंकि टू वेक्टर्स का मैंने एग्जांपल लिया तो उसका रिजल्टेंट क्या आएगा, ओके, वी आर गोइंग टू गेट द रिजल्टेंट ऑफ दीज टू वेक्टर्स बाय यूजिंग टेल ऑफ द फर्स्ट वेक्टर इज कनेक्टेड विद द हेड ऑफ द सेकंड वेक्टर, ठीक है, सो इसको कहते हैं एडिशन, ठीक है, वेक्टर ए प्लस वेक्टर बी, दिस इज नथिंग बट वेक्टर आर, सिंपल, इज दिस क्लियर, क्या ये बात आपको क्लियरली समझ में आई बच्चों, किसी को कोई कंफ्यूजन यहां पे? नो, क्लियर, ओके, प्रियंका परी सीमा नो डाउट वैष्णवी, ओके, सो दिस इज वेरी मच क्लियर, ओके, नाउ अभी इसी रूल को थोड़ा सा इलेबोरेट करते हैं, क्योंकि यहां पे मैंने इंसिस्ट किया ये आइडिया को, ठीक है, व्हेन यू रीड द पैराग्राफ थोरोली इसको थोड़ा इलेबोरेट करते हैं, ठीक है, नोट्स में वगैरह वगैरह, ठीक है, और एल्स दे विल राइट एडिशन ऑफ वेक्टर्स एज व्हेन टू और मोर देन टू वेक्टर्स एडेड ज्योमेट्रिकली, इतना बोल के आगे बढ़ जाते हैं, ज्योमेट्रिकली इन द सेंस ग्राफिकली, ठीक है, तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, सो जनरल रूल फॉर एडिशन ऑफ वेक्टर्स, ओके, सो दिस इज द रूल वी आर गोइंग टू राइट टू ऐड टू वेक्टर्स, है ना, जनरल रूल फॉर एडिशन ऑफ वेक्टर्स, सो स्टेटमेंट सो व्हाट इज दैट जनरल रूल, the vectors to be added are arranged in such a way, ठीक है, that the head of the, मैंने बोला ना, that the head of first vector coincides with the tail of a second vector, with the tail of a second vector, ठीक है, whose head coincides with the tail, with the tail of the third vector and so on. They are talking in general. हमने सिर्फ दो वेक्टर्स का एग्जाम्पल लिया था, ठीक है, देन द सिंगल वेक्टर, देन द सिंगल वेक्टर ड्रॉन फ्रॉम द टेल ऑफ फर्स्ट वेक्टर to the head of the last vector, to the head of the last vector, ठीक है, represents their resultant, ठीक है,
what they are trying to say. देखो बच्चों, आप इसको थोड़ा ढंग से पढ़ते हो तो definitely it will be going to get understand easily. Okay, listen up my dear kids. बहुत ही simple है. I will use various vectors, n number of vectors in the sense 5 to 6 vectors को use करूँगा और बाद में आपको resultant दिखाऊंगा. See here, first of all आप पढ़ो बच्चों ये चीज़ क्या है, ठीक है? The vectors to be added are arranged in such a way that the head of first vector, पहले vector का आपका जो head है, देखो ये वाला, is coincides with the tail of a second vector. मतलब आपका जो second vector का जो tail है ना, यहाँ पे coincide कर रहा है, ठीक है? कहाँ पे? इस portion पे. Head of the first vector is coinciding with the tail of the second vector. ठीक है, चलो. Whose head coincides with the tail of third vector? मतलब फिर आगे की बोल रहे हैं, ये जो इसका ये जो head है ना second vector का, third vector के tail के साथ फिर से coincide करेगा आगे. And so on. Then the single vector drawn from the tail of first vector to the head of the last vector. अभी मान के चलो ये last vector है, इसके head के साथ इसका जो resultant का head है ना वो जुड़ता है, and the tail of the first vector from here to there we are going to draw a arrow mark, ठीक है? जिसको हम कहते हैं resultant. यहाँ पे देखो, then the single vector drawn from the tail, single vector drawn from the tail of first vector to the head of last vector represents their resultant, ठीक है? चलो यहाँ पे देखो बच्चों, मैं आपको वेक्टर्स डाल के दिखाऊंगा. फर्स्ट वेक्टर, सेकंड वेक्टर, थर्ड वेक्टर, फोर्थ वेक्टर, ठीक है? तो फिफ्थ वेक्टर. So what I'm going to find here is the resultant. Hamara resultant mil gaya. This is your resultant. Is this clear, my dear kids? This is what they are trying to say. How we are going to addition of vectors. Maine yahan pe kya kar diya? Agar vectors aise pade hue hain kahin na kahin pe. If the vectors are lying like this. See, my dear kids. Ek vector aapka aisa pada hai. Theek hai? Okay. Another vector is lying like this. So another vector is lying like this. So the fourth vector is lying like this. And the fifth vector is lying like this. तो हमने सारे क्या कर दिए? We used all these vectors as non-localized vectors, free vectors, है ना? तो free vectors की तरह इसको use किया और उसको हमने वेक्टर शिफ्टिंग कर दिया, है ना? सिंपली टू शिफ्ट, सिंपली टू ऐड. सो उसके बाद हमें क्या मिला? रिजल्टेंट मिला. सर कैसे आपने ऐड किया बताओ थोड़ा सा. हाउ यू हैव एडेड सर? देखो बच्चों, ऐसे मैंने ऐड किया, ठीक है? ये देखो, 1, 2 फिर आपका 3, है ना? देखो, सो वेक्टर शिफ्टिंग, क्लियर है ना? तो मुझे रिजल्टेंट मिलेगा या नहीं मिलेगा बताओ, फट से बताओ. अभी मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा? सो दिस इज योर रिजल्टेंट, सिंपल है. सो दिस इज द जनरल रूल फॉर एडिशन ऑफ वेक्टर्स. हो गया, इट्स क्लियर. These things are very much easy, my dear kids. ये सारी चीजें बहुत ही easy है. Where I have added head to head, my dear kid, tell me. Resultant एक ही आपका head to head आएगा परिजन. अभी देखो परिजन, I will tell you one thing. This is your one vector, ठीक है? ठीक है? This is your one vector. This is your another vector, ठीक? This is your third vector. So I'm not going to add head to head as per your saying. तो मैं फिर से क्या करूंगा? उसी position पे आके रुकाऊंगा. Now tell me, जो force लग रहा है इस point पे, कितना लग रहा है बताओ मुझे? What amount of force
you are getting, or else how much amount of work done you are done. कितना, अगर सारे के सारे direction same है, so the work done over this body is zero. क्योंकि displacement क्या है, zero है, है ना? परी force into displacement zero, w is equals to zero. Simple है ना? Yeah, it's head to tail. That is why I'm saying कि आपको resultant क्या करना पड़ेगा. हाँ, वैसे भी vectors आते हैं जहां पे आपका resultant zero हो, तो then ये वाला diagram आपको नहीं दिखाना है. This diagram you should not show. You should show the same diagram. कौन सा वाला? यही वाला. This is the right where the work done by u is zero. Means all of the vectors you should show head to tail, but only the resultant in that case is also head to tail. But regular case will be for the resultant head to head and tail to tail. Okay, good. You got that. तो ये चीजें अगर आपको पता रहती हैं बस, और कुछ नहीं चाहिए. दीज आर वेरी बेसिक्स, हमें ये चीजों को याद रखना पड़ेगा. ठीक है, नाउ रिजल्टेंट ऑफ सेट ऑफ फैक्टर्स. Resultant of set of vectors, ठीक है, क्या है ये? तो it is the vector, it is the vector, or else you can write it is the vector कहने से बेहतर है it is the single vector, because you are going to get only single direction in this case, ठीक है, which produces the produces the same effect, which produces the same effect as the effect produced by individual vectors together. Individual vectors together. What it means? इसका मतलब क्या है? बताओ, फट से बताओ. फट से बताओ इसका मीनिंग क्या है? सेट ऑफ वेक्टर विथ वन रिजल्ट. प्रियंका राठौड़, यहाँ पे वही लिखा है. क्या मैं बोलना चाह रहा हूं फट से बताइए. देखो बच्चों, मैं एक चीज बताना चाहता हूं. हियर इज एन ऑब्जेक्ट, ठीक है, ये आपका ऑब्जेक्ट है, और मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूं, आई एम यूजिंग टू वेक्टर्स. एक वेक्टर मैंने यहाँ पे यूज किया, ठीक है, ओवर द ऑब्जेक्ट, simply to move this object at this point, और एक दूसरा object ऐसे push कर रहा हूँ, ठीक है. So what we are getting here, हम लोग क्या मिल रहा है हमें? One vector is in this direction, so another vector is in this direction. So what will be the effect? What do you feel that? कि effect क्या मिलेगा? They are talking of same effect. See here. अभी जो यहां पे पहला वेक्टर है, my dear kids, this one, it is showing the effect in this direction, and the second vector it is showing in this direction. But what they are saying, single vector which produce the same effect as the effect produced by individual vectors. टूगेदर, दोनों वेक्टर्स को मिलाने के बाद जो इफेक्ट मिलता है
उसी डायरेक्शन में सिंगल वेक्टर का इफेक्ट होता है। अगर दोनों डायरेक्शन का इफेक्ट अलग अलग डायरेक्शन में है और रिजल्टेंट कहीं पे यहाँ पे है तो ये रिजल्टेंट ऑफ सेट ऑफ वेक्टर्स नहीं कहलाएगा। आर यू गेटिंग माय पॉइंट और नॉट माय डियर किड्स? रिजल्टेंट ऑफ सेट ऑफ वेक्टर्स ये नहीं कहलाएगा। इज दैट क्लियर मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं? अरे बाप रे, सो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा पता है? व्हाट यू नीड टू डू, लिसन, बहुत कुछ नहीं, बस कुछ डायग्राम्स को रब करना पड़ेगा ऐसे। अब थोड़ा सा क्या चेंज करना पड़ेगा, एक वेक्टर पुश लगा रहा है इस ऑब्जेक्ट पे, नाउ द सेकेंड वेक्टर इज पुशिंग इन द सेम डायरेक्शन। आइदर यू कैन अप्लाई द फोर्स ओवर द सेम पॉइंट और एल्स ऑन द डिफरेंट पॉइंट। तो ये दोनों वेक्टर्स मिला के एक गाड़ी को धक्का देते हैं तो दोनों की ताकत किधर लगती है बताओ मुझे? इन द सेम डायरेक्शन। क्या मैं जो बोल रहा हूं आपको समझ में आ रहा है बच्चों? व्हाट आई एम ट्राइंग टू कन्वे, सो द रिजल्टेंट इफेक्ट इज द इफेक्ट ऑफ दीज टू वेक्टर्स, बस यही चीज है। सो दिस इज नथिंग बट रिजल्टेंट ऑफ सेट ऑफ वेक्टर्स, एक गाड़ी को सेम डायरेक्शन में धक्का देना जब गाड़ी आपकी बंद पड़ती है, आप कहीं पे फंक्शन पे गए रहते हो टू ट्रेवल फॉर लॉन्ग टूर, एट दैट टाइम योर व्हीकल विल गिव यू क्या, चीट कर देता है आपका व्हीकल, वो बंद पड़ जाता है। फाइन, बस यही चीज है। दिस इज व्हाट दे आर ट्राइंग टू कन्वे यू इन द रिजल्टेंट ऑफ सेट ऑफ वेक्टर्स, सिंपल है। क्लियर हो गया? चलो आगे बढ़ते हैं। इक्विलिब्रंट, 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 इट इज द वेक्टर हैविंग magnitude equal to the magnitude of resultant vector but opposite in direction. It is a vector having magnitude equal to the magnitude of resultant vector but opposite in direction. क्या मतलब है इसका बताओ? क्या मतलब है? What it means for equilibrant? क्या होता है? फट से See here, एक बैल इधर खींच रहा है इस बॉडी को विद द 50 न्यूटन ऑफ फोर्स, ठीक है? सो एग्जैक्टली व्हाट यू नीड टू अप्लाई हियर इज, आपको माइनस 50 न्यूटन से अगर कोई चीज खींचता है, ठीक है, विद द सेम मैग्नीट्यूड, कितना? माइनस 50 न्यूटन। तो आप क्या कह सकते हो इसको? या तो इक्विलिब्रंट कह सकते हो आप, ओके, आइदर यू कैन कॉल दिस एज इक्विलिब्रंट और नेगेटिव फोर्स, ठीक है? इट इज द वेक्टर हैविंग मैग्नीट्यूड इक्वल टू द मैग्नीट्यूड ऑफ द रिजल्टेंट वेक्टर बट अपोजिट इन डायरेक्शन, ठीक है? तो ये आपके अपोजिट में रहेगा जो भी आप फोर्स अप्लाई कर रहे हो, तो इसको आप लोग इक्विलिब्रंट कह सकते हो। तो इसको आप Yes. So due to equilibrant force या equilibrant quantity, you are going to have the what? The object is at rest. है ना?
सेम मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स लगेगा वहां पे, सर समझ में नहीं आ रहा है सर, ये तो फॉर एवरी एक्शन देयर इज इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन, अभी आपको मैं समझा दूंगा बच्चों। नाउ थिंक दिस एज रिजल्टेंट फोर्स, सर ये रिजल्टेंट फोर्स कैसे हो गया, एक बात बताता हूं सुनो बच्चों। नाउ आई विल यूज ग्रीन कलर, ग्रीन कलर ऑफ फोर फोर्सेस, कितने, चार फोर्सेस या पांच फोर्सेस मान के चलो, 10 न्यूटन ऑफ फोर्स, ठीक है, 10 न्यूटन ऑफ फोर्स, फाइव फोर्सेस आर एक्टिंग टूगेदर, 10 प्लस 10 प्लस 10 प्लस 10, ठीक है, ये पांचों के पांचों एक ही डायरेक्शन में खींच रहे हैं इधर, सो द रिजल्टेंट विल बी इन द सेम डायरेक्शन। तो इस रिजल्टेंट को अगर अपोजिट में कोई फोर्स है तो उसको बोलेंगे इक्विलिब्रियंट। अभी कुछ समझ में आई बात, पक्की, क्लियरली समझ में आई, ओके वेरी गुड, सो दिस इज क्लियर, वेरी मच क्लियर आई थिंक, यस ओके। सो माय डियर किड्स, और कुछ, एक या दो पॉइंट्स बोलूं बच्चों और एल्स इनफ, सो द टाइम इज ओवर एक्चुअली। परिजन से सर रक्षिता कामले, यस सर ओके, एक पॉइंट खत्म कर देता हूं। सो व्हाट इज दैट रिजल्टेंट ऑफ टू वेक्टर्स acting in the same direction, ये बहुत ही सिंपल चीज है, ये पिछला वाला एग्जाम्पल था ना, उससे पहले मैंने ये चीज आपको समझा दिया था विद डिफरेंट एग्जाम्पल, और पिछला वाला भी एग्जाम्पल कुछ कुछ वैसा ही था। So consider two vectors, vector A and vector B, ठीक है, in the same direction, ठीक है। Now so this is your वेक्टर ए, दिस इज योर वेक्टर बी, नाउ इन दिस केस द मैग्नीट्यूड ऑफ द रिजल्टेंट of the resultant is equal to the sum of the is equal to the sum of the magnitudes of two vectors, ठीक है, एंड इट्स डायरेक्शन इज सेम, एज दैट ऑफ टू वेक्टर्स, टू वेक्टर्स, सो मैथमेटिकली इट कैन बी रिटन एज, तभी मैंने आपको रिजल्टेंट में बोला था, इट कैन बी रिटन एज मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर आर इज इक्वल्स टू मैग्नीट्यूड ऑफ ए प्लस मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर बी, ठीक है। सो लिसन अप माय डियर किड्स, ओके, सो दिस इज योर
वेक्टर ए है ना, ओके, एंड आपका वेक्टर बी कितना है, ये आपका वेक्टर बी है, चलो ठीक है, इज दिस करेक्ट? ये क्या है, रिजल्टेंट ऑफ वेक्टर ए प्लस वेक्टर बी। नाउ अगर मैं इसमें कहीं पे भी रिजल्टेंट ना ऐड करूं, इफ आई एम राइटिंग ओनली सिंगल वेक्टर ए, ठीक है, सो इसका रिजल्टेंट क्या है सिंगल वेक्टर ए का, वेक्टर आर इज इक्वल्स टू वेक्टर ए माइनस वेक्टर बी। सी हियर वी हैव रिटन टू रिजल्टेंट्स, दो रिजल्टेंट्स, एक वेक्टर बी का इफेक्ट यहां पे नहीं दिखा रहा है, सो दैट इज व्हाई वी आर गेटिंग रिजल्टेंट, सो एक्सेप्शन ऑफ बी, मतलब बी को छोड़ के, दूसरा विद द बी वी आर हैविंग रिजल्टेंट, ठीक है। दोनों केसेस में हम लोग क्या पा रहे हैं, वेर एवर द वेक्टर्स डायरेक्शन विल बी इन द सेम डायरेक्शन रिजल्टेंट विल बी, अगर सिंगल वेक्टर है और सिंगल वेक्टर एक ही डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है तो उसका रिजल्टेंट भी उसी में रहेगा, मैंने पुश किया ऐसे तो गिरेगा भी उधर ही, है ना, तो दो वेक्टर्स दो हाथ से मैं लगा रहा हूं, एक वेक्टर ए है एक वेक्टर बी है, तो दोनों का रिजल्टेंट भी सेम रहेगा। इज दैट क्लियर माय डियर किड्स? क्या ये दोनों वेक्टर्स का एग्जांपल देख के आपको पता चला मैंने क्या बताने की कोशिश की, आइदर वी आर यूजिंग अ सिंगल हैंड, सो बाय सिंगल पुश यू आर गेटिंग द सेम डायरेक्शन इन द डायरेक्शन ऑफ पुश फोर्स, ठीक है, ओके, वेरी गुड रक्षिता, परी, सृष्टि, ऐश्वर्या, सीमा, ओके गुड। नाउ इफ आई एम टेकिंग सिंगल हैंड, मैंने एक हैंड से पुश करा तो उसी डायरेक्शन में फोर्स लगेगा ना, मोमेंटम भी उसी डायरेक्शन में होगा, रिजल्टेंट दैट इज व्हाट सिंपल एंड बेसिक्स, खत्म हो गया। फोर्स विल बी मोर व्हेन यू आर यूजिंग टू हैंड्स, सिंगल हैंड यूज किया तो फोर्स कम लगेगा, लेकिन मोमेंटम दोनों ही केस में फोर्स के डायरेक्शन में होगा, क्योंकि न्यूटन सेकंड लॉ वही चीज कहता है हमें, व्हाट एवरी नॉट एवरीबॉडी, हम इनर्शिया के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, द रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द अप्लाइड फोर्स, मतलब फोर्स जैसे लगेगा मोमेंटम को, मोमेंटम में भी वैसे ही चेंजेस आएंगे, एंड इट माने मोमेंटम, मोमेंटम विल टेक्स प्लेस इन द डायरेक्शन ऑफ फोर्स अप्लाइड, ठीक है, हो गया, द क्लास इज ओवर माई डियर किड्स, इफ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन आस्क मी नाउ, तो आप पूछ सकते हो कोई भी डाउट्स। नो डाउट्स, प्रियंका, परी, सीमा, प्रियंका राठौर, ओके, चलो ओके, सीमा, अनुष्का, दानेश्वरी, थैंक यू माय डियर किड्स लिसनिंग पेशेंसली, एंड सर वेक्टर आर इज फिक्स्ड इन द सेंस माय डियर किड, आर क्या होता है, आर आपका रिजल्टेंट होता है, थैंक यू माय डियर किड्स सिटिंग पेशेंसली। रक्षिता, आर इज फिक्स्ड का मतलब क्या है, फिक्स्ड इन द सेंस आप क्या पूछ रहे हो मुझे पता नहीं, बट रिजल्टेंट जो है वो मिलेगा ही मिलेगा, मतलब एक बंदा इधर से खींच रहा है दूसरा बंदा इधर से खींच रहा है, तो एक बंदा 10 न्यूटन से खींच रहा है दूसरा बंदा 20 न्यूटन से खींच रहा है, तो किधर जाएगा, 20 न्यूटन की ओर, क्योंकि फोर्स उधर ज्यादा रहेगा, तो रिजल्टेंट 20 न्यूटन की ओर गया, एक बंदा 10 न्यूटन से खींच रहा है दूसरा बंदा 10 न्यूटन से खींच रहा है, तो किधर जाएगा, बीच में खड़ा रहेगा रिजल्टेंट, है ना, सिंपल है ना ये चीज, तो यही चीज है रिजल्टेंट का फंडा, ओके ओके माय डियर किड्स, बाय बाय, टेक केयर, टिल टुमारो, वी आर गोइंग टू मीट एट द सेम प्लेस, फिजिक्स इंडियन प्रोफेसर, थैंक यू एंड जय हिंद।